पहले की बात है, एक छोटे से गांव में एक जादुई खेत था जहां तरह तरह के फल और सब्जियों के पेड़ पौधे बोलते थे और खेलते भी थे। उसी खेत में एक बड़ा सा गोल तरबूज रहता था जिसका नाम टिंकू तरबूज था। टिंकू बहुत ही हंसमुख था, उसके लाल लाल मीठे जैसे दिल में मिठास भरी हुई थी। खेत के सारे फल उस सब्जियों से दोस्ती करना चाहते थे क्योंकि वह सबको हंसाता और मजाक करता रहता था। लेकिन टिंकू का एक सपना था, वे चाहता था कि एक दिन गांव के सारे बच्चों से खाएं और खुश होकर ताली बजाएं, क्योंकि उसे लगता था कि बच्चों की हंसी सबसे प्यारी संगीत होती है। एक दिन खेत में बहुत गर्मी पड़ने लगी, सूरज तेज चमक रहा था और बच्चे खेलते खेलते प्यास से परेशान हो रहे थे। खेत के बाकी फल और सब्जियां थोड़ी उदास थी, लेकिन टिंकू तरबूज को ये मौका बहुत अच्छा लगा। उसने सोचा, आज मैं सब बच्चों की प्यास बुझाऊंगा और उन्हें खुश कर दूंगा। तभी कुछ बच्चे खेत के पास आए और बोले, अरे देखो कितना बड़ा हरा हरा तरबूज है, कितनी ठंडी छाया जैसा दिख रहा है। सब बच्चों ने मिलकर टिंकू को खेत से उठाया और घर ले गए। जब उन्होंने उसे काटा तो अंदर से लाल लाल चमकता मीठा गूदा निकला और ठंडी रसदार खुशबू पूरे कमरे में फैल गई। बच्चे वाह वाह करके उछल पड़े और मजे से टिंकू को खाने लगे। टिंकू को बहुत अच्छा लग रहा था क्योंकि उसमें सपना पूरा हो रहा था। बच्चे खाते खाते हंस रहे थे, उनके गालों पर लाल रस लग गया था। वे एक दूसरे को चिड़चिड़ा कर कह रहे थे, तू तो पूरा तरबूज जैसा लग रहा है। बच्चों की हंसी सुनकर टिंकू का दिल गार्डन गार्डन हो गया। लेकिन कहानी यहीं ख़त्म नहीं हुई, क्योंकि टिंकू का बीज ज़मीन पर गिर गया और वहाँ से एक नया छोटा पौधा निकल आया। धीरे धीरे वह पौधा फिर से बड़ा हुआ और उसमें भी गोल गोल तरबूज उगने लगे। अब हर साल गर्मियों में बच्चे उस खेत में आते, वहाँ के तरबूज खाते और खुश होकर गाना गाते, मीठा मीठा लाल गूदा तरबूज हमारा प्यारा दोस्त। और इसी तरह टिंकू की दोस्ती सिर्फ उस गांव के बच्चों से ही नहीं बल्कि आने वाली हर पीढ़ी से हो गई।